अरे खा ले। ए चुलबुली, इसके लिए पत्ते लिया जाके तालाब पे से। अरे पकड़ इसे, पकड़। अरे मैया, इस बकरे ने तो थका दिया। मेरा तो मेकअप खराब हो गया। तेरी चुड़ैल की मेकअप की बातें कर रही है मेरे सामने। तेरा बाप कहाँ है? अरे हमें याद किया, हम चले आए। हाँ तौबा है, एक कुत्ता था नहीं, दूसरा भी लिया है तू? दूसरा कौन सा? एक ही तो कुत्ता लाया हूँ। दूसरा तू है नहीं, पिंक कलर के भाड़ू। घर में कुत्ते ला रही है, एक कुत्ते, ये टेन नहीं है, ये टेन नहीं है। रोए जा रही है, मार दे तो क्या हो गया, तुम्हारी माई तो हूँ। इसकी बहन को। सपनम बाजू, जो मैं सोच रही हूँ वही सोच रही हूँ। हाँ वही सोच रही हूँ। बताइए क्या सोच रही क्या पता क्या सोच रही है तू कलोटिया। मैं तो ये सोच रही हूँ आज रात को अकीलाबाजी का बकरा गायब। आओ मेरे पीछे। जिंदगी में कभी कुतियाबाजी मत करना। अरे अकीलाबाजी, ये बकरा किसका है? हमारा बकरा है, 25,000 रुपए का लाइन हो रहे हो।